वर्लपूल सेमी ऑटोमेटिक मशीन एक डिफरेंशिएटेड डिजाइन के साथ आता है। यह सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के अभी के सभी रेंज के मुकाबले में बहुत मॉडर्न और कंटेम्पररी है। हम मार्केट में सर्कुलर वॉश ड्रम के साथ एकमात्र ब्रांड हैं जो कपड़ों की प्रॉपर स्क्रबिंग और कंपटीशन के स्क्वायर ड्रम से ज्यादा यूजेबल वॉशिंग स्पेस देता है। सभी मॉडल्स में 1400 आरपीएम स्पिन मोटर के साथ हमारी मशीन्स बेटर ड्राइंग रिजल्ट्स देती हैं। हमारी एस रेंज में 5 साल की वारंटी है और ये इनोवेटिव फीचर्स जैसे हार्ड वाटर वॉश, टर्बो ड्राई फीचर, हैंडल्स एंड व्हील्स के साथ आता है। स्टेन वॉश साइकिल 10 जिद्दी दागों को निकालता है। अपने इनोवेटिव 3D स्क्रब टेक्नोलॉजी के साथ हाल ही में एस एक्सेल लॉन्च किया गया है। यह इंश्योर करता है कि हैवी लोड में भी अच्छी सफाई आपको मिले।